सो है गाइज, वेलकम बैक टू माई चैनल। तो गाइज मैंने इसको कल होमवर्क दिया था, तो आज मैं इसको पूछती हूँ कि कल किया है या नहीं। सो बताओ, तुमने होमवर्क किया है कि नहीं? नहीं। क्यों? होमवर्क नहीं किया तो ये करना पड़ेगा ना। तो बताओ, क्यों नहीं किया तुमने होमवर्क? हाँ, क्यों नहीं किया? तो कल से करोगे या नहीं करोगे, बोलो? करूँगा। हाँ, करूँगी। करूँगी। करोगे? जो मैं दूंगी वो करोगे? तो आज नहीं किया तुमने? मैम, मैं कल से पूरा होमवर्क करके आऊँगी। पूरा करोगे ना? हम्म। सो गाइज, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। पसंद आए तो लाइक कर देना और वीडियो को शेयर भी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। बाय बाय। बाय बोलो। बाय। बाय।